الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الشرك لظلم عظيم صدق الله العظيم. واجب الاحترام بزرگوں, ملت اسلامیہ کے نوجوان ساتھیوں, پردہ نشی خواتین اور پیارے بچوں, آپ سبھی کو میرا اسلامی تحیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام تر تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں توحید ایمان جیسی عظیم دولت نصیب فرمائی. اور لاکھوں درود و سلام ہو رحمت للعالمین خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے اللہ کے دین کو مکمل طور پر ہم تک پہنچایا. محترم سامعین, آج کا میرا موضوع شرک اور اس کی قسمیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ لقمان میں حضرت لقمان علیہ السلام کے ذریعے سے جو پیغام تمام انسانوں کو دیا ہے وہ یہ ہے ان الشرک لظلم عظیم. یقیناً شرک سب سے بڑا جرم ہے, ظلم ہے. جب سے کائنات بنی ہے تب سے لے کر اور جب تک کائنات رہے گی تب تک سب سے عظیم گناہ, عظیم جرم اگر کوئی ہے تو وہ شرک ہے. اور کیوں نہ ہو, جس انسان کو اللہ سبحانہ و تعالی نے مٹی سے پیدا کیا, یہ مٹی کا پتلا اگر اپنے آپ کو اللہ کا برابر ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا کسی کو اللہ کے برابر ٹہرانے کی کوشش کر رہا ہے تو اس سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے. اور وہ مجبور بندہ جو معمولی سے معمولی چیز کا بھی مالک نہیں ہے وہ عبادت کے لائق کیسے ہو سکتا ہے. وہ بندہ جس نے کسی چیز کو پیدا نہیں کیا بلکہ خود اللہ سبحانہ و تعالی کے ذریعے پیدا کیا گیا ہے, جو مخلوق ہے وہ خالق کیسے ہو سکتا ہے. اور جس بندے کو کپڑے کی ضرورت ہو, کھانے کی ضرورت ہو, گھر کی ضرورت ہو, وہ رازق کیسے ہو سکتا ہے. اور وہ بندہ جو اپنی نہ زندگی کا مالک ہے
और ना ही अपनी मौत का मालिक है, वो कैसे रब का दर्जा पा सकता है? और वो बंदा जो खुद के नफा व नुकसान का मालिक नहीं है, वो कैसे मुस्तहिक इबादत हो सकता है? अल्लाह सुबहाना ताला ने जिस बंदे को सिर्फ और सिर्फ इस मकसद के लिए पैदा किया कि वो एक अल्लाह की, सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करे, कोई दूसरा मकसद नहीं, अगर ये बंदा अपनी इस जिंदगी के मकसद को भुलाकर अपने जैसे इंसानों के सामने अगर सर को झुकाता है, इबादत करता है, मुरादे मांगता है, तो इससे बड़ा जुल्म, इससे बड़ा जुर्म क्या हो सकता है? चुनांचे अल्लाह सुबहानहु तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। यकीनन अल्लाह सुबहानहु तआला अपने साथ किसी को शरीक ठहराने को कभी माफ नहीं फरमाएंगे। इसके अलावा जितने भी गुनाह हैं अल्लाह चाहे तो माफ फरमा देंगे। मोहतरम सामईन, तमाम अंबिया की बियासत का मकसद एक था कि वो लोगों को तौहीद की तरफ बुलाएं और शिर्क से बाज रखें। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا। اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بندوں تک میرا یہ محبت بھرا, رحمت بھرا پیغام پہنچا دو। اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا, یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی تمام گناہوں کا معاف کرنے والا ہے۔ پوچھنے والا یہ پوچھ سکتا ہے کہ اللہ ایک آیت میں فرما رہے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ, یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی اس کے ساتھ شریک ٹہرانے کو ہرگز معاف نہیں فرمائیں گے۔ دوسری جگہ فرما رہے ہیں یغفر الذنوب جمیعا, تمام گناہوں کو اللہ سبحانہ وتعالی معاف فرمائیں گے۔ تو کیا اس میں شرک بھی ہے؟ جان لیں, اللہ شرک کو کبھی معاف نہیں فرمائیں گے۔ ہاں اگر مشرک بھی توبہ کر لے, اگر ملحد بھی توبہ کر لے, کافر بھی توبہ کر لے, اللہ سبحانہ وتعالی اس کے ماضی کو معاف فرما دے۔ شرط ہے کہ وہ توحید کا اقرار کرے, دل سے, زبان سے, عمل سے۔ اب اس آیت میں جن گناہوں کی بات کی گئی ہے
वो दो किस्म के गुनाह हैं। एक वो गुनाह जो बंदा और रब के दरमियान होते हैं, यानी वो रब का हक होता है, नमाज में वो सुस्ती बरत रहा है, अल्लाह के अहकाम जो अल्लाह और बंदे के दरमियान खास हैं उनके बजा लाने में वो सुस्ती बरत रहा है, तो अल्लाह सुबहाना व तआला अगर चाहें तो माफ करेंगे। दूसरी मासियत या दूसरे गुनाह जो लोगों के हुकूक से जुड़े हुए हैं, अल्लाह सुबहाना व तआला उसका बदला उनको जरूर देंगे। अच्छे हैं तो अच्छा बदला, बुरे हैं तो बुरा बदला। तो मोहतरम सामईन, अल्लाह सुबहाना व तआला ने कुरान में जिस गुनाह को जुल्म अजीम कहा है वो गुनाह क्या है? शिर्क है। चुनांचे हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हुमा फरमाते हैं कि जब कुरान की ये आयत नाजिल हुई, अल्लज़ीन आमनु वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइक लहुमुल अमनु वहुम मुहतदुन, ये आयत जब नाजिल हुई जिस आयत में कहा गया वो लोग जो ईमान लाए और अपने ईमान को उन्होंने जुल्म के साथ जो है आलूदा किया, जुल्म के साथ उन्होंने अपने ईमान को आलूदा किया, अगर ईमान लाने के बाद अपने ईमान को जुल्म के साथ आलूदा करेंगे तो उनके लिए अमन नहीं है और उनके लिए कोई खैर की जो है खुशखबरी नहीं। लेकिन वो लोग जो ईमान लाए और अपने ईमान को किसी भी तरीके के जुल्म से आलूदा नहीं किया तो अल्लाह सुबहाना हो ताला फरमाते हैं अमन और सलामती उन्हीं के हिस्से में आएगी और वही लोग राह रास्त पर होंगे। सहाबा ने जब इस आयत को सुना तो बहुत परेशान हो गए, बहुत गिरा गुजरा सहाबा पर, और फौरन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर अकदस में शरीक हाजिर होकर उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में कौन सा ऐसा आदमी है, कौन है जो मासियत और गुनाहों के जरिए अपने नफ्स पर जिसमें जुल्म नहीं किया। तो उस वक्त नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया लैसा हुआ कमा तज़ुन्नून, जैसा तुम गुमान कर रहे हो बात वैसी नहीं है, बल्कि इन्नमा हुआ कमा काला लुकमानुल इब्ने, बल्कि हकीकत यह है जैसा कि लुकमान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को नसीहत करते हुए कहा था। क्या कहा था? या बुनैया ला तुश्रिक बिल्लाह, ऐ मेरे फर्जन, ऐ मेरे बेटे, तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, यकीनन शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। यहां नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इस आयत में जुल्म से मुराद आम गुनाह नहीं है बल्कि शिर्क है। तो जुबानी तौर पर जो कहते हैं कि हम मोमिन हैं, हम मुसलमान हैं, जिनके दिल में ईमान नहीं उतरा, जिनके दिल में इस्लाम घर नहीं किया, और अमली तौर पर उनकी जिंदगी कुछ और बता रही है, तो ऐसे लोगों के लिए अल्लाह सुबहाना हो ताला ना ही अमन व सलामती का की जमानत दे रहे हैं और ना ही ये कह रहे हैं कि ये सीधे रास्ते पर है। उनकी जिंदगी में अमन नहीं होगा, उनके जिंदगी में चैन नहीं होगा, उनके जिंदगी में सुकून नहीं होगा। क्यों?
इसलिए कि सुकून अगर जुड़ा हुआ है तो अल्लाह की जात से। चुनांचे अल्लाह सुबहाना हो ताला ने इरशाद फरमाया, अला बिज़िक्रिल्लाही तत्मइन्नुल कुलूब। बराबर याद रखना, दिलों को अगर चैन नसीब होना है, तुम्हारे नफ्स अगर कुलूब अगर अमन व सलामती का पैकर बनना है तो सिवाय अल्लाह सुबहानहु तआला के जिक्र के अलावा कोई चीज उसको तुम्हें अता नहीं कर सकती। बात समझ में आ रही? तो मोहतरम सामईन, अल्लाह सुबहानहु तआला ने कुरान में इरशाद फरमाया, तकरीबन कई अंबिया का जिक्र करने के बाद अल्लाह सुबहानहु तआला फरमा रहे, वलकद ऊहिया इलैका व इलल लजीना मिन कबलिक लइन अशरकता लयहबतन अमलुक वला तकूनन मिनल खासिरीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी तरफ भी और तुमसे पहले जितने भी अंबिया गुजर चुके हैं उनकी तरफ भी जो वही हमने की है वो वही ये है कि अगर तुमने शिर्क किया तो तुम्हारे सारे आमाल जाये हो जाएंगे और यकीनन तुम खसारा उठाने वालों में से हो जाओगे। तो इंशाअल्लाह आज हम शिर्क को पूरे तरीके से जानकर इधर से उठेंगे। तो मोहतरम सामईन, इतनी तफसील के बाद ये सवाल आता है कि शिर्क क्या है। सवाल क्या है? शिर्क किसको कहते हैं? याद रख ले, तौहीद अगर समझ में आ गया तो उसका जो ऑपोजिट है जिद है वो शिर्क होगा। तो तौहीद क्या है? सिर्फ अल्लाह सुबहानहु तआला को खालिके कायनात मानना, मालिकुल मुल्क मानना, राजिक मानना और मुदब्बिरुल उमूर मानना और मुसब्बिबुल असबाब मानना और तमाम तर माली बदनी जबानी इबादतों को अल्लाह सुबहानहु तआला के लिए खास करने का नाम क्या है? तौहीद है। बात समझ में आ गई? रब किसको मानना है? अल्लाह को। मालिक किसको मानना है? अल्लाह को। राजिक किसको मानना है? अल्लाह को। मुदब्बिर किसको मानना है? अल्लाह को। मुसब्बिबुल असबाब किसको मानना है? अल्लाह को। जिंदगी देने वाला किसको मानना है? अल्लाह को। मौत देने वाला किसको मानना है? अल्लाह को। अबदुल आबाद रहने वाला किसको मानना है? अल्लाह को। अव्वल वही है, आखिर वही है, जाहिर वही है, बातिन वही है। तो इसके मानने को क्या कहते हैं? तौहीद। अब शिर्क अल्लाह के खालिक होने में, अल्लाह के मालिक होने में, अल्लाह के राजिक होने में, अल्लाह के मुदब्बिर होने में, अल्लाह के मुसब्बिबुल असबाब होने में किसी और को शरीक करने का नाम क्या है? शिर्क है। किसी और को शरीक करने का नाम क्या है जी? शिर्क है। अब शिर्क दो किस्म का है, एक शिर्क है शिर्क अकबर, एक शिर्क है शिर्क असगर। शिर्क का और तौहीद का ये मफहूम जान लेने के बाद बात समझ में आ गई। अब शिर्क और तौहीद का ये मफहूम जान लेने के बाद थोड़ी देर के लिए हम अपने समाज का अगर जायजा लेंगे तो हमारा जो समाज है उसमें जिस रीति को रिवाज को अपनाया जा रहा है या जिन रसूम को माना जा रहा है उसमें कई सारे शिर्क से आलूदा है। इन सारे शिर्कियात के बावजूद, इन सारी बिदआत के बावजूद इनके करने वाले, इनके मानने वाले
यह दावा करने से पीछे नहीं हटते कि इन सारी चीजों के बावजूद हम सच्चे और पक्के मुसलमान हैं। चुनांचे हमारे इस समाज की तस्वीर कशी मौलाना हाली मरहूम ने अपने इन अल्फाज में की है, इरशाद फरमाया है, करे गैर गर बुत की पूजा तो काफिर, जो ठहराए बेटा खुदा का तो काफिर, गिरे आप पर बहर सजदा तो काफिर, कवाकिब में माने करिश्मा तो काफिर, मगर मोमिनों पर कुशादा है राहें, परस्तिश करे शौक से जिसकी चाहें, नबी को जो चाहें खुदा कर दिखाएं, इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाएं, मजारों पे दिन रात नजरें चढ़ाएं, शहीदों से जा जा के मांगे दुआएं, ना तौहीद में कुछ खलल इससे आए, ना इस्लाम बिगड़े ना ईमान जाए। इन सारे अफ़आल का, अख़वाल का, एतिकादात का इर्तिकाब करने के साथ साथ दावा भी बड़े जोर का होता है कि हम मुसलमान हैं। चुनांचे आज हम इंशाअल्लाह शिर्क के अक़साम को जानने की कोशिश करेंगे। इल्मी गुफ्तगू करना मेरा मकसद नहीं है, आप मेरी बात जब आपके समझ में आ जाएगी तभी मेरा कहना भी फायदामंद होगा, सूदमंद होगा, वरना ये सिर्फ जो है लफाजी होगी। चुनांचे गौर से जो है समाअत फरमाएं और जहन में बिठाने की कोशिश करें। शिर्क की, जैसा कि मैंने कहा, दो किस्में हैं। तौहीद की कितनी किस्में हैं जी? तौहीद की कितने किस्में हैं? तौहीद की तीन किस्में हैं। तौहीद की कितनी किस्में हैं? तीन किस्में, याद रख ली, तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा व सिफात। ठीक है, इनको याद रखना है आपको, क्योंकि बात की जो गुफ्तगु है इसी पर मबनी होगी। शिर्क की कितनी किस्में हैं? दो किस्में हैं, एक शिर्क अकबर, दूसरा शिर्क असगर। शिर्क अकबर उस शिर्क को कहते हैं जिसका मुर्तकिब इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाता है, जिसका मुर्तकिब इस्लाम के दायरे से खारिज हो जाता है उसको क्या कहते हैं? शिर्क अकबर। और शिर्क असगर उसको कहते हैं जिसका मुर्तकिब गुनहगार तो होता है लेकिन इस्लाम के दायरे ही में रहता है, इस्लाम के दायरे ही में रहता है। चुनांचे किसी को काफिर या मुशरिक, जो मुसलमान है, कहने से पहले शिर्क की तारीफ, उसकी किस्में मालूम करने के बाद ही कोई हुक्म लगाया जाता है, और हुक्म भी शख्स पर नहीं, जमात पर नहीं, अमल पर लगाया जाता है। किस पर? अमल पर लगाया जाता है। गौर करें मोहतरम सामईन, शिर्क अकबर जो है उसकी तीन किस्में हैं, याद रखें, ये तीन का सिलसिला ऐसा ही जारी रहेगा। शिर्क अकबर जो है उसकी कितनी किस्में हैं? तीन किस्में हैं। अल्लाह की रुबूबियत में शिर्क, अल्लाह की उलूहियत में शिर्क, अल्लाह के अस्मा व सिफात में शिर्क। अब सबसे पहले हम जानते हैं कि पहली जो किस्म है अल्लाह की रुबूबियत में शिर्क। अल्लाह की रुबूबियत में शिर्क की फिर तीन किस्में हैं, अल्लाह की रुबूबियत में शिर्क की फिर तीन किस्में हैं, एक एतिकाद में शिर्क, दूसरा आमाल में शिर्क, तीसरा अकवाल में शिर्क। चुनांचे एतिकाद में जो शिर्क है कि रुबूबियत में, ठीक है, रब पालनहार, बचाने वाला, हिफाजत करने वाला, रोजी देने वाला है रब, तो ये जो शिर्क रुबूबियत से जुड़ा हुआ है, ये मानना कि अल्लाह के अलावा भी कोई खालिक है, अल्लाह के अलावा भी कोई खालिक है, ये मानना कि अल्लाह के अलावा भी कोई मौत देने वाला है,
یہ ماننا کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی رزق دینے والا ہے اور وہ سارے افعال اور اعمال جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے لیے مخصوص کیے ہیں ان کو کسی اور کے لیے ماننے کو کیا کہتے ہیں؟ الشرک فی الربوبیہ، اللہ کی ربوبیت میں شرک۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں فرماتے ہیں اَيُشْرِكُونَ مَا لَا يَخْلُقُ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ، کیا یہ لوگ ان لوگوں کو اللہ کا ساجی ٹہرا رہے ہیں جنہوں نے کچھ پیدا ہی نہیں کیا بلکہ وہ خود پیدا کیے گئے ہیں، وہ خود پیدا کیے گئے ہیں۔ دوسرے جگہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا اَمَّنْ يَبْدَعُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُ وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَائِ وَالْأَرْضِ أَإِلَاهُمْ أَلَّهُ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ۔ اللہ سبحانہ وتعالی اس میں فرماتے ہیں کائنات کی ابتدا کرنے والی ذات اور اسی کائنات کو پھر لوٹانے والی ذات، تمہیں زمین و آسمان سے رزق فراہم کرنے والی ذات جو اللہ کی ہے، کیا اللہ کے ساتھ ان امور میں کوئی اور بھی معبود شریک ہے؟ اللہ سوال کر رہے ہیں اَإِلَاهُمْ مَا اللَّهُ، کوئی شریک ہے؟ اگر مانتے ہو قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، تم اپنے دلائل لاؤ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو۔ تو چنانچہ اس قسم کی سوچ کو، یہ کیا ہے؟ صرف سوچ ہے، بات سمجھ؟ اعتقاد کا مطلب کیا ہے؟ سوچ، صرف سوچ، اس کو سمجھ لیں۔ سوچ رکھتا ہے آدمی اس قسم کی تو وہ کیا ہے؟ ربوبیت میں شرک ہے۔ اور اس کے بعد جو شرک ہے اعمال میں شرک، کس میں جی؟ اعمال میں شرک۔ مثال کے طور پر انسان، ایک مسلمان تعویذ گنڈے وہ لٹکا رہا ہے، تعویذ اور گنڈے وہ لٹکا رہا ہے اور ان کو بذات خود نفع اور نقصان کا مالک جان رہا ہے۔ اگر آپ کو اور وضاحت کے ساتھ اگر سمجھ میں آنا ہے تو آپ دیکھیں گے کہ جو ہندو ہوتے ہیں، بس سمجھ میں آئی، وہ کسی نہ کسی ان کے اپنے معبود کے ایک لاکٹ کو جو ہے گلے میں ڈال لیتے ہیں اور سمجھ جاتے ہیں وہ لاکٹ جو ہے ان کا رکشک ہے، لاکٹ ہی ان کا رکشک ہے یا ان کی حفاظت کرنے والا ہے، نفع یا نقصان دینے والا ہے۔ یعنی تعویذ کو ہی سب کچھ ماننا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اعمال میں شرک۔ ربوبیت ہی ہے لیکن یہ کس میں ہے؟ اعمال میں ہے، کیونکہ نفع اور نقصان کا مالک کون ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تمام لوگ مل کر اگر تمہیں نفع پہنچانا چاہیں نفع پہنچا نہیں سکتے مگر اتنا ہی جتنا اللہ سبحانہ وتعالی چاہتے، اور تمام لوگ مل کر تمہیں نقصان پہنچانا چاہیں نقصان پہنچا نہیں سکتے مگر جتنا اللہ سبحانہ وتعالی چاہے۔ تو نفع اور نقصان کی یہ جو ملکیت ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ہے، اس میں کسی بھی چیز کو اگر ہم شریک کر رہے ہیں، اس کو مان رہے ہیں، لٹکا رہے ہیں، تو یہ کس میں؟ ربوبیت کا جو شرک ہے اس میں سے اعمال میں شرک ہے۔ کس میں شرک ہے؟ عمل، کیونکہ لٹکا رہے ہیں، مان نہیں رہے بلکہ لٹکا رہے ہیں، بات سمجھ میں؟ تیسری جو یہ ہے وہ ہے اقوال میں شرک، نبات میں، دل میں ماننا ایک ہے، دوسرا عمل ہے، تیسرا کیا ہے؟ کہنا، زبان سے کہنا۔ مثال کے طور پر غور کریں، غور کریں یہ بات، دنیا خود ابدی ہے، یعنی دنیا خود اپنے آپ سے وجود میں آ گئی اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا، ٹھیک ہے، ابدی ہے، یہ مان رہا ہے۔ دوسرا آدمی یہ کہہ رہا ہے کہ اس دنیا کا کوئی خالق نہیں ہے، اس دنیا کا کوئی خالق نہیں ہے، یہ کہہ رہا ہے۔ تیسرا یہ کہہ رہا ہے کہ خالق ہے لیکن خالق اور مخلوق میں کوئی فرق نہیں ہے،
वहदतुल वजूद जिसको कहते हैं, वहदतुल वजूद। ये तीनों किस्म के जो अकवाल हैं ये किस में शिर्क है? इंसान की बात में, इंसान के कौल में शिर्क है जो रुबूबियत से जुड़े हुए। चुनांचे गौर करें, द्वैत सिद्धांतम अद्वैत सिद्धांतम ये दोनों शिर्क हैं, ठीक है? द्वैत सिद्धांतम अद्वैत सिद्धांतम दोनों शिर्क है। उसमें से एक कहता है कि खालिक अलग है मखलूक अलग है, लेकिन खालिक मखलूक की शक्ल में आ सकता है। दूसरा कहता है जो कुछ है वो अल्लाह है, पत्थर भी नऊज बिल्ला उनकी नजर में माबूद है, सब खालिक का है, समझ नहीं? तो ये दोनों जो चीजें हैं, ये दोनों चीजें शिर्क से जुड़ी हुई हैं। चुनांचे जिनको इस्तिलाह का पता नहीं होता वो तौहीद को कहते हैं अद्वैत सिद्धांतम। अद्वैत सिद्धांतम तौहीद नहीं है, ये बहुत खतरनाक जुमला है जिसको समझे बगैर लोग जो है कुछ जो तेलुगु जबान से या उस इस्तिलाह से मारिफत उसके ताल्लुक से मारिफत नहीं रखते उन्होंने किताबों का नाम भी रख दिया है। अल्लाह हिफाजत फरमाए, क्योंकि इस्तिलाह एक मखसूस माने में इस्तेमाल की जाती है जिसका इस्तेमाल करना अगर शरीयत के नुक्ते नजर से जायज नहीं है तो हम इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बात समझ में आ गई? तो मोहतरम सामईन गौर करें, आजकल आप देखेंगे बहुत से लोग आर्य समाज के लोगों के जो है वीडियो शेयर करते हैं, इसलिए कि वो बुत परस्ती के खिलाफ हैं, ये भी बुत परस्ती के खिलाफ कर रहे हैं, ये भी बुत परस्ती के खिलाफ कर रहे हैं और शेयरिंग पे शेयरिंग किए जा रहे हैं, लेकिन सोचते नहीं हैं कि वो क्या पैगाम दे रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं, कैसा जहर लोगों में फैला रहे हैं, ये नहीं समझते। आप उन वीडियोस को दोबारा अगर आपके पास इल्म है समझने का तो जरूर देखिए, जिसमें कहा जाता है कि भगवान की कोई मूर्ति नहीं, चुनांचे मूर्ति नहीं बनानी चाहिए, लेकिन भगवान को किसी ने नहीं देखा, आदमी जैसे चाहे उसका तसव्वुर कर ले सकता है। बात समझ में आ गई? ये किधर जा रहा है? ये बुत परस्ती नहीं है, ये शिर्क नहीं है। इस्लाम में शिर्क सिर्फ पूजा करने को है, मूर्ति को मानने को है, नहीं, जहन में ख्याल भी है तो भी शिर्क है, अमल में उसका इजहार है तो भी शिर्क है, जबान पर इस किस्म की बात आ रही है तो भी शिर्क है। चुनांचे ईमान की जो वजाहत उलमा ने की है, ईमान क्या है? कौलुम बिल्लिसान, कौलुम बिल्लिसान जबान से कहना है, व तस्दीकुम बिलजिनान दिल से उसको मानना है, वह अमलुम बिल अरकान और अपने जिस्म के आजा के जरिए उस पर अमल पैरा होना है। बात समझ में आ रही? चुनांचे आप इस झांसे में ना पड़े बल्कि दीगर लोगों की बातें सुनकर इस्लाम की अजमत को जानने के बजाय इस्लाम को खुद कुरान और हदीस से जानने की कोशिश करें। इस्लाम को किसी दूसरे के सपोर्ट की जरूरत नहीं है, किसी दूसरे के अकवाल की जरूरत नहीं है, इस्लाम खुद अजीम है, अजीम रब का अता किया हुआ दीन, इसको किसी दूसरे से अजमत की जरूरत नहीं है, याद रखें। तो मोहतरम सामईन आगे हम बढ़ते हैं, दूसरी जो किस्म है वो है उलूहियत में शिर्क। किस में शिर्क जी? रुबूबियत में, समझ में आ गई ना? अभी उलूहियत में शिर्क। उलूहियत की भी तीन किस्में हैं, जैसे मैंने कहा तीन तीन जो है, एतिकाद याद रख ले, एतिकाद अमल और कौल, एतिकाद अमल कौल। अब उलूहियत में जो शिर्क एतिकाद में है वो ये कि अल्लाह की जैसी इताअत हमें करनी चाहिए, ये मानना कि ऐसी इताअत दूसरों की भी की जा सकती है। बात समझ में? ये मानना कि अल्लाह की जैसी इताअत की जाती है वैसी ही इताअत किसी दूसरे की भी की जा सकती है। मिसाल के तौर पे किसी ने दीन में कुछ चीजों को हलाल करार दे दिया
اور کسی نے دین میں کچھ چیزوں کو حرام قرار دیا، نہ قرآن کی دلیل ہے نہ حدیث کی دلیل ہے، اس کے باوجود اگر ہم اس کو حلال مان رہے ہیں اور حرام مان رہے ہیں تو یہ کیا ہے؟ الوہیت سے جڑا ہوا جو شرک ہے اس میں اعتقادی شرک ہے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرمائے اتخذوا احبارہم و رحبانہم اربابا من دون اللہ، کہ انہوں نے اپنے راہبوں کو، اپنے علماء کو انہوں نے کیا کیا؟ اللہ کا ساجھے دار ٹھہرا لیا، اللہ کے علاوہ رب مان لیا۔ صحابی نے اعتراض کیا، رسول اللہ علماء کی پوجا ہم نہیں کرتے، علماء کی عبادت نہیں کرتے، ایسا نہیں ہے۔ تو اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم ان کے حلال کیے ہوئے کو حلال نہیں مانتے؟ مانتے ہیں۔ ان کے حرام کیے ہوئے کو حرام نہیں مانتے؟ مانتے ہیں۔ تو یہی کیا ہے؟ ان کو اللہ کے علاوہ ساجے دار ٹہرانا ہے۔ بات سمجھ میں آگی؟ تو اللہ کے برابر کسی کی اطاعت، اور اسی تعلق سے آپ یاد رکھیں، اللہ کی جیسی محبت، اللہ سے ہم جیسی محبت کرتے ہیں، وہ میں اپنے والدین سے کرتا ہوں یا اپنے بچوں سے کرتا ہوں یا کسی اور سے کرتا ہوں عظیم شخصیت سے، تو یہ کیا ہوگا؟ یہ شرک ہوگا۔ اللہ نے قرآن میں فرمایا والذین یدعون من دون اللہ یحبونہم کحب اللہ، وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتے ہیں، دوسروں کو پکارتے ہیں، وہ ان سے محبت ویسی ہی کرتے ہیں جیسے وہ اللہ سے کرتے ہیں۔ بات سمجھ میں آگی؟ تو برابری یہاں اللہ نے خاصیت بیان کی، وہ کیا ہے؟ والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے جو ہیں ان کی خاصیت کیا ہے؟ تمام چیزوں سے زیادہ وہ کس سے محبت کرتے ہیں؟ اللہ سبحانہ وتعالی سے محبت کرتے ہیں۔ جان ان کو اتنی پیاری نہیں ہے، مال ان کو اتنا پیارا نہیں ہے، اولاد ان کو اتنی پیاری نہیں ہے، ان کے زندگی سے جڑی ہوئی کوئی بھی چیز ان کو اتنی پیاری نہیں ہے جتنا اللہ سبحانہ وتعالی ان کو پیارا ہے۔ چنانچہ وہ لوگ جو اللہ کے علاوہ یا اللہ کے برابر دوسروں سے محبت کرتے تھے، وہ کل جہنم میں جانے کے بعد اپنے ان باطل معبودان سے مخاطب ہو کے فرمائیں گے تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین، اللہ کی قسم ہم تو بڑی ہی کھلی گمراہی میں تھے، اذ نسویکم برب العالمین، اذ نسویکم برب العالمین، اس وقت جب ہم کائنات کے رب کے ساتھ تمہاری برابری کرتے تھے۔ ہماری بیوقوفی کیا تھی؟ ہماری جہالت کیا تھی؟ ہم تم کو کائنات کا جو رب ہے، تمام عالمین کا جو رب ہے، اس رب کے برابر سمجھتے تھے۔ یہ ہماری بیوقوفی تھی، ہم پھر کھلی ہوئی گمراہی میں تھے۔ بات سمجھ میں آگی؟ اس کے بعد محترم سامعین، دوسرا جو شرک ہے وہ ہے عمل میں، اعتقاد کے بعد کیا ہے؟ عمل میں۔ مثال کے طور پر اللہ کے علاوہ رکوع، سجدہ، دعا کسی اور سے کرنا، بس میں یہ عمل ہے۔ نماز نہیں پڑھ رہا ہے لیکن جھک رہا ہے، جیسے رکوع میں جھکتے ہیں، جھک رہا ہے، یہ عمل ہے۔ بس سمجھ میں آگے؟ الوہیت کا معنی کیا ہے؟ عبادت ہے، توحید عبادت بھی کہتے ہیں اس کو۔ بس سمجھ میں آگے؟ عبادت ہے۔ تو رکوع کیا ہے؟ عبادت ہے۔ سجدہ کیا ہے؟ عبادت ہے۔ دعا کیا ہے؟ عبادت ہے۔ تو اللہ کے علاوہ غیر اللہ کے سامنے کوئی بھی ہو، اگر آدمی رکوع کر رہا ہے، سجدہ کر رہا ہے، دعا کر رہا ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ عملی شرک ہوگا۔ کس میں؟ الوہیت میں۔ کس میں جی؟ الوہیت میں۔ چنانچہ قرآن میں اگر ہم دیکھیں گے ایاک نعبد، بات یاد رکھیں، یہ کہا ایاک نعبد، اے اللہ ہم صرف اور صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیری ہی عبادت، تیرے علاوہ کسی اور کی عبادت ہم نہیں کرتے، ہم سے ہو پائے گی ہی نہیں جب تک ہمارے جسم میں جان ہو۔ کیوں؟ اللہ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ
यकीन जब तक तुम्हें मौत ना आ जाए तब तक तुम्हें अल्लाह की और सिर्फ अल्लाह की इबादत करनी है। मोहतरम सामईन, उसके बाद उलूहियत से जुड़ा हुआ अकवाल में शिर्क को अगर लें, अल्लाह के अलावा मदद तलब करना, बात समझ में आ गई, वो क्या है, रुको सजदा करना अमल है, यहां क्या है मदद तलब करना। मिसाल के तौर पर आप अगर ले लें, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वा इदिस्ता अंता फस्ता इन बिल्ला, ये जबानी है, बस समझ में, आदमी रुकू भी नहीं कर रहा है, सजदा भी नहीं कर रहा है, अमली कोई भी काम नहीं कर रहा है, लेकिन मांग रहा है, बोल रहा है जबान से, कौली, ठीक है, क्या कह रहा है कि मेरी मदद करो, ठीक है। तो उन अल्फाज को दोहराने के बजाय जो शिरकियां हैं, सीधे तरीके से हम इसको समझते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारना, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर तुम्हें मदद मांगनी ही है फस्तईन बिल्लाह, तो किससे मदद मांगो, अल्लाह सुभानहु व तआला से मदद मांगो। चुनांचे मुईन कौन है, अल्लाह है, मुगीस कौन है, अल्लाह है, गौस कौन है, अल्लाह है। तो चुनांचे सूरतुल फातिहा में इसका इकरार हम करते हैं, अमली भी कौली भी, इय्याका नअबुदु, जहां अमली है इय्याका नस्तईन, कौली, ऐ अल्लाह हम अगर मांगेंगे तो सिर्फ तेरे ही दर से हम मांगेंगे, तेरे ही दर की भीख हमें चाहिए, किसी दूसरे दर पर हम नहीं जाएंगे। बात समझ में आ गई, तो मोहतरम सामईन बात आपके समझ में आ गई। तीसरे शिर्क की तरफ हम आते हैं, थोड़ा कुर्बानी जरूर दें, थोड़ा सब्र के साथ सुने, इंशाअल्लाह जरूर यहां से आप अच्छे मालूमात लेकर जाएंगे। तो मोहतरम सामईन, तीसरे किस्म की जो शिर्क है वो अस्मा व सिफात में शिर्क करना, किसमें जी, अस्मा व सिफात, यानी अल्लाह के नाम और सिफतों में शिर्क करना। तो ये भी कितने किस्म की होगी, ये भी कितने किस्म की होगी, तीन किस्म की होगी, बताएं, एतिकाद में, अमल में, कौल में, बात समझ में आ गई। अब इसको जानेंगे, एतिकाद में शिर्क क्या है कि आदमी ये समझ रहा है कि इल्म गैब, आलिमुल गैब कौन है, अल्लाह है, बात समझ में आ गई, फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तदा, बात समझ में आ गई, अल्लाह अपने गैब को किसी पर मुत्तला नहीं फरमाते, लेकिन उन रसूलों को बताएंगे जिनको अल्लाह सुबहाना तआला चाहेंगे, और उतना ही जितना अल्लाह सुबहाना तआला चाहेंगे, बात समझ में आ रही। तो यहां आलिमुल गैब अल्लाह है, आदमी ये एतिकाद रख रहा है कि अल्लाह के अलावा भी आलिमुल गैब हैं, इल्म गैब जानने वाले हैं। चुनांचे आप देखेंगे जो फिरके, सूफी फिरके जो कहलाते हैं, इनमें एतिकाद पाया जाता है, और बातिनी फिरके जो कहलाते हैं, इनमें भी ये एतिकाद पाया जाता है कि अल्लाह के अलावा दूसरा भी इल्म गैब जानने वाला है। अगर ये एतिकाद नबी के ताल्लुक से है, ये एतिकाद सहाबी के ताल्लुक से है, ये एतिकाद किसी अल्लाह के वली के ताल्लुक से है, किसी के साथ भी अगर ये एतिकाद है कि उसको इल्म गैब है, तो ये क्या है, अल्लाह की जात और सिफात में शिर्क है। चुनांचे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वलौ कुंतु अअलमुल गैबा लअस्तकसरतु मिनल खैर वमा मस्सनियस सु, अगर मुझे खुद गैब का इल्म होता तो मेरी जिंदगी में भलाई भलाई होती, बुराई मेरे करीब ना फटकती। बात समझ में आ गई, तो इस किस्म के एतिकाद को क्या कहते हैं, शिर्क अल्लाह के अस्मा व सिफात में, ठीक है। और इसी तरीके से आदमी कह रहा है कि अल्लाह की जैसी रहमत फलाने आदमी की है, अल्लाह के जैसी मगफरत फलाना आदमी कर सकता है, वो रहम कर सकता है, वो गुनाह माफ कर सकता है, ये भी अगर इन सिफात जितने भी हैं उसको अगर दूसरे लोगों पर अगर वो मान रहा है, क्या एतिकाद मान रहा है, तो ये क्या होगा, उसका एतिकादी शिर्क होगा अल्लाह के अस्मा व सिफात में। उसके बाद आमाल में शिर्क को अगर लें, तो अल्लाह सुबहाना हो ताला के साथ, यानी अल्लाह की तारीफ हम बयान करते हैं, करते हैं नहीं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, जो भी काम अल्लाह के नाम
बिस्मिल्लाह या हम्द के बगैर शुरू हो तो वो क्या है, बेबरकत है। वो क्या है, बेबरकत है। चुनांचे हम कोई भी काम करते हैं बिस्मिल्लाह कह लेते हैं या अल्हम्दुलिल्लाह कह लेते हैं। तो ये तारीफ है किसकी, अल्लाह सुभानहु व तआला की। तो अगर हम इस किस्म की तारीफ और अजमत और मदह सराई जो होती है अशआर के जरिए या अक्वाल के जरिए, ये जो मदह सराई होती है, ये अगर आदमी कोई अल्लाह के बराबर किसी को मदह कर रहा है, किसी की जो है मकाम को पहुंचा रहा है, तो वो क्या होगा, किसमें शिर्क होगा? हाँ जी, आमाल में शिर्क होगा। किसमें शिर्क होगा? आमाल में शिर्क होगा। चुनांचे अल्लाह सुभान व तआला कुरान में फरमाते हैं, खौफ भी अल्लाह से करना है। चुनांचे अल्लाह फरमा रहे हैं, फला तखाफूहुम वखाफूनी, तुम उनसे मत डरो मुझसे डरो। अल्लाह से जैसा डरते हैं वैसा अगर हम दूसरों से डरेंगे, अल्लाह से जैसी उम्मीद रखते हैं दूसरों से उम्मीद रखेंगे, तो ये क्या होगा, हमारे आमाल में शिर्क होगा। उसके बाद मोहतरम सामईन, अकवाल में जो जात और सिफात में है शिर्क का, अगर आप लें, अल्लाह की सिफात में क्या है, अकेला है, अहद अकेला है, समद बेनियाज है। बात समझ में आ रही? तो अब अगर कोई ये मान रहा है कि अकेला कोई और भी है, ठीक है, क्या है, वो कह रहा है कि अकेला कोई और भी है, समद बेनियाज कोई और भी है, आलिमुल गैब कोई और भी है, कह रहा है दिल में ही नहीं जबान से भी अगर कह रहा है, तो ये भी क्या है, किस जमीन में आएगी, अल्लाह की जात और सिफात में शिर्क के जमीन में आएगी। चुनांचे अल्लाह सुबहाना हो ताला ने कुरान में फरमाया, वज़रुल्लज़ीना युल्हिदूना फी अस्माई, अल्लाह के बहुत से अच्छे नाम हैं। बहुत अहम बात मैं बताता हूं, गौर से समाज फरमाया आप लोग, कि अल्लाह के बहुत से अच्छे नाम है, हमको मालूम है नहीं, मालूम है नहीं? अल्लाह क्या फरमाते, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना, ठीक है। अब उसके बाद अल्लाह फरमाते, वदरुल्लदीना, उन लोगों को तुम छोड़ दो जो अल्लाह के नामों को या तो बिगाड़ने की कोशिश करते हैं या तावील करने की कोशिश करते हैं या उन नामों को अल्लाह के लिए साबित करने की कोशिश करते हैं जो कुरान और हदीस में नहीं है। ये सारी जो चीजें हैं ये किसमें आएंगी, हाँ, अल्लाह की जात और सिफात से जुड़े हुए शिर्क में, कौली शिर्क से जो है जुड़ी हुई बातें हैं। बात समझ में आ गई, समझ में आई कि ना आपको, ठीक। अब यहां गौर करें, विष्णु का लफ्ज अल्लाह के लिए इस्तेमाल करना, शिव का लफ्ज अल्लाह के लिए इस्तेमाल करना और ब्रह्मा का लफ्ज अल्लाह के लिए इस्तेमाल करना, उलमा ने कहा, उलमा ने कहा कि ये लफ्ज बजात खुद अल्लाह का इस्म नहीं है, अल्लाह का नाम नहीं है। उसके मीनिंग तुम ले सकते हो, अलग बात है, उसका मीनिंग तुम ले सकते हो, लेकिन खालिक मालिक और राजिक इस मीनिंग को ले सकते हो, लेकिन कोई यह कह रहा है कि हमारी जो जबान है उस जबान में हम अल्लाह को विष्णु कहेंगे, जायज नहीं है, ये शिर्क है, इसलिए कि हम उन्हीं नामों को साबित करेंगे जो कुरान में हमें मिलते हैं।